এতিয়া আমি টাৱাং মনেষ্ট্ৰী চাবলৈ আহিছোঁ। গুড মৰ্ণিং। আৰু এতিয়া আমি আহি পালোঁহি টাৱাং মনেষ্ট্ৰী। টাৱাং মনেষ্ট্ৰীৰ ভিতৰলৈ এতিয়া আমি ইফালেদি যাম। এইটো এটা শ্বৰ্টকাট আছে ওপৰলৈ যাবলৈ, আৰু সেইফালে ঘূৰি যাবও পাৰি সেইটো ৰাস্তা দি। তো আমি এতিয়া শ্বৰ্টকাটটোৰ ফালে যাম, চাই থাকিব ভিতৰত। তলৰ পৰা 5 মিনিটমান খোজকাঢ়ি অহাৰ পিছত আমি এতিয়া মেইন মনেষ্ট্ৰী ভাগ পালোঁ। সেইফালে আছে। अब लोग देख रहे होंगे अभी अभी हम लोग टावांग मोनेस्ट्री में है। ये जो इंडिया लार्जेस्ट मोनेस्ट्री है ये, और अभी हम लोग इसके अंदर जाएंगे, प्रे करके आएंगे। थोड़ा लोग बने रहे मेरे वीडियो के साथ। और यहाँ पे इतना सुंदर सुंदर फ्लावर्स। अभी हम लोग यहाँ मोनेस्ट्री के अंदर आ गए और यहाँ हम लोग थोड़ा प्रे करेंगे। और आइए आपको अंदर क्या है देखेंगे। वीडियो कर इंडिया মানে চবতকৈ ডাঙৰ মনেষ্ট্ৰী হয় না, তো টাৱাঙত আছে। যদি দেখিছে ডাঙৰ কথা ক'ব পৰা নাই আমি, তো প্লিজ চবফালে চিঞৰিব নোৱাৰে। গতিকে আমি এতিয়া প্ৰে কৰিলোঁ। এতিয়া আমি টাৱাং মনেষ্ট্ৰীৰ ভিতৰত আহিলোঁ, প্ৰে কৰিলোঁ। এবাৰ আপোনালোককো দেখুৱাই দিওঁ টাৱাং মনেষ্ট্ৰীৰ ভিতৰখন। সঁচাকৈ বহুত সুন্দৰ। কেতিয়াবা যদি আপোনালোকে টাৱাং আহে এই মনেষ্ট্ৰী ভাগলৈ নিশ্চয়কৈ আহক। মই এইটো ছাজেষ্ট কৰিম সকলোকে, কাৰণ ইয়ালৈ অহাৰ মানে পিছতে মনটো ইমানেই শান্তি লাগি যায়। মনত থকা সকলোবোৰ দুখ কষ্ট যেন মানে অলপ সময়ৰ কাৰণে ইয়াত থকাৰ সময়খিনি কিন্তু মোৰ এতিয়াও মানে সেই ফিল হৈ আছে যে ভগৱানে মানে যেন আমাক কিবা এটা শক্তি দি আছে, সেনেকুৱা লাগিছে। গতিকে মনেষ্ট্ৰীৰ ভিতৰলৈ এবাৰ হ'লেও আহিব আপোনালোকে। अभी हम लोग टावांग मोनेस्ट्री के अंदर है, और यहाँ आने के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ है कि यहाँ सही में एक जो पावर है जो हम लोग मानते हैं, जो भी धर्म के लोग हो, जो अपने अपने इष्ट देवता को मानते हैं, तो मैं कहूँगी कि बौद्ध धर्म वाले ही नहीं, सिर्फ बाकी धर्म के लोग भी आइए यहाँ मोनेस्ट्री के अंदर, और एक सही में शांति है यहाँ। आप लोग अगर गाड़ी लेके आ रहे कोई अंदर तो इस रोड से जा सकते हैं। यहाँ ये बाहर साइड का रोड है, और हम लोग अंदर से जो स्टेप्स है वहाँ से आ गए पैदल। तो अभी हम बाहर होके जा रहे हैं। तो ये और बाहर का व्यू देखिए, पूरा फॉग अच्छे से नहीं क्लियर नहीं है, यहाँ अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है, फॉगी। ये बाहर निकल आए। और जब हम लोग गए थे तो यहाँ से शॉर्टकट है स्टेप्स, जो यहाँ होके आप लोग जा सकते हैं अंदर। इसके अंदर जाके वहाँ मेन टेंपल मिल जाएगा, लेकिन हम अभी इस साइड से आए हैं। हम लोग ये जो रोड है यहाँ से आए हैं, और वो लोग भी अंदर से आ रहे हैं। আমি এতিয়া ৱাৰ মেমৰিয়েল পালোঁহি। ইয়াতে টাৱাঙৰ ৱাৰ মেমৰিয়েল আছে, তাত পাইছোঁহি। ইফালে আমি ইফালে চাবলৈ যাম, আৰু ইয়াতে এইবোৰ কাৰ পাৰ্কিং কৰিলোঁ, আৰু কাৰ পাৰ্কিং কৰি পেলাই এইফালে আছে কেফেটেৰিয়া, আৰু ইফালে আছে কেণ্টিন। আপোনালোকক দেখুৱাম ভিডিঅ'টো ভালকৈ। ओके, साई जाओ बोलो। अभी हम लोग वार मेमोरियल पहुंच गया, यहाँ जो टावांग में है। यहाँ पहुंच के इसके अंदर भी जाएंगे अभी देखने। फिलहाल तो ये कैंटीन है, और उस साइड है कैफेटेरिया है, और उस साइड कैंटीन है। अभी हम ऊपर यहाँ वार मेमोरियल के अंदर, तो आप लोग देख गोरखा राइफल्स के जितने भी शहीद हुए थे उनके नाम हैं ये। कैलेंडर्स एंड 1 6
for my और नहीं थे गढ़वाल राइफल्स, उनके नाम है यहाँ पे। नेक्स्ट से तो कोई ब्रॉस थे Ma ada saya ada Joginder Singh War Memorial ada ini lokalnya. Saya ini lokalnya. Tawang 1962 long lines of maintenance. Tawang Monastery 1962 Mugla Pass. Development of guns. Mobilization of troops. Paramveer Chakra. ये है मेजर महेंद्र सिंह चौधरी MBS पंजाब रेजिमेंट। এইটো স্পেচিয়েলি এখন ফটো মানে আপোনালোকক দেখুৱাব লৈছোঁ। হিজ হলিনেছ জা 14th Dalai Lama disguised as a layman walking down the road in Dirang during his escape from Tibet in 1959. 1959ত যেতিয়া টিবেটত স্কেপ হৈছিলে ডিৰাঙৰ ওচৰত, তো তেতিয়া মানে এতিয়া যিজন প্ৰেজেণ্ট দালাই লামা আছে তেখেত য়ং হৈ থাকোঁতে এইখন ফটো এই ভাগ চাওক। जो अभी प्रेजेंट दलाई लामा है जिनको हम लोग मानते हैं यहाँ बुद्धिस्ट कल्चर में, तो वो जब 1959 में वो यंग उनके जो यंग थे उस समय का ये फ़ोटो है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ। देखिए हम इतना I love Indian Army আৰু এতিয়া আমি যাম কাফেত কিবা এটা খাই। এইফালে বুদ্ধা ধুনীয়াকৈ শুই আছে, बुद्ध भगवान सो रहा है यहाँ और हम लोग अभी काफ़े आ रहे हैं। काफ़े में कुछ खा लेंगे। ये क्या मिलेगा? क्या আছে? মোমো আছে, সাবুদানা, খিচুড়ি। अभी हम लोगों ने यहाँ पे ब्रेकफास्ट किया आर्मी कैंटीन में। यहाँ का जो मेनू है बहुत अच्छा था। आज साबुदाना खिचड़ी से लेके आपका बड़ा पाव, चाय और कुछ तो हम लोगों ने अच्छे से ब्रेकफास्ट कर लिया, हेल्दी खाना। और फिर अभी हम लोग का जर्नी शुरू हो जाएगा तवांग से। फिर हम लोग आज दिरांग जाएंगे और फिर दिरांग के बाद हो जाएगा असम। तो बने रहिए वीडियो में, दिखाते जाएंगे आप लोगों को और भी जो है रास्ते में जो भी मिलेगा आप लोगों को दिखा के जाएंगे। और दिस वन व्यू पॉइंट।
আমি এতিয়া ইয়াৰ পৰা ওলাব লৈছোঁ। এতিয়া ব্ৰেকফাষ্ট কৰিলোঁ আৰ্মি কেণ্টিনত, যিটো ৱাৰ মেমৰিয়েল আছিলে টাৱাঙত। আৰু আপোনালোকে যদি আহে মানে ৰাতিপুৱা ৱাৰ মেমৰিয়েল চাবৰ কাৰণে, তেতিয়া আহি পেলাই ইয়াতে ব্ৰেকফাষ্ট কৰিব পাৰিব। ইয়াত মানে হেল্ডি ব্ৰেকফাষ্ট পাই যাব। গতিকে এতিয়া আমি যাওঁ টাৱাঙৰ পৰা ওলাই। আজি আমি অসম যাম বুলি ভাবিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ পৰা এতিয়া ওলাই দিওঁ আৰু ৰাস্তাত যি যি দেখা পাওঁ আপোনালোকক দেখুৱাই যাম। ভিডিঅ'টো চাই থাকিব। ভিডিঅ'টো চাই যদি ভাল লাগে তেতিয়াহ'লে প্লিজ লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। ओके लीजिए, चेंज नहीं है, देख लीजिए एक बार। এতিয়া আমি জাং ৱাটাৰফল গৈ আছোঁ আৰু জাং ৱাটাৰফল যাবৰ কাৰণে এইকণতে গেটত ৰাখিছে, টিকেট দিছে। जी सर, मोटरसाइकिल का भी लेता है ना, वैसे गाड़ी का? मोटर नहीं सर, हम लोग आदमी सब लेते हैं। गाड़ी मोटरसाइकिल ना थैंक यू। आदमी आता है हमें आते हैं सर। আমি এতিয়া জাং ৱাটাৰফল পাই গ'লোঁ। সেইটো আপোনালোকে দেখিছে দূৰৰ পৰা এনেকুৱা। আমি এতিয়া এইফালে যাম, কাষলৈ ওচৰলৈ যাম। আহকচোন দেখুৱাই দিওঁ। আৰু ইয়াতো আহি পেলাই মাধুৰী দীক্ষিতে কয়লা মুভিখন শ্বুটিং কৰিছিলে। ইয়াত সেই ৱাটাৰফলটোৰ তলত তেওঁ ডান্স কৰিছিলে। এইফালেদি এনেকৈ তললৈ নামি যাব লাগিব। अभी हम लोग नीचे जाएंगे, आ रहे हैं नीचे। कभी कुछ स्टार्ट किया और भी थोड़ा सा बाकी है। जब नीचे पहुंचेंगे तभी पूरा स्ट्रेट वाटरफॉल को दिखाई देगा वहाँ से। तो आइए प्लीज। ओके, अभी फाइनल हम लोग यहाँ पहुँचने वाले हैं जांग वाटरफॉल। बाय बाय। पानी पानी देखो सिटी यहाँ का जो ड्रॉप से वाटर ड्रॉप पूरा आ रहा है, ये हाथ से लग रहा है। पानी पूरे दुपाल को मैंने मुखे सुखे पड़े। আঁতৰৰ পৰা ভাল লাগি আছিলে, কিন্তু ওচৰত পাই গোটেই ড্ৰপবোৰ আহিছে গাত। ইয়াত যদি আপুনি 10 মিনিট ৰখি দিয়ে গোটেই গা ধৰি শিকি যাব। সেইফালে ট্ৰেইনটোত পিন্ধি গৈছে ৰাইডাৰ্ছ হয়, পিটি দিছে মানে। কিন্তু আমি পিটিব নোৱাৰোঁ, এতিয়া আমি পিটি যাব কাপোৰটো ওচৰলৈ নাযাওঁ, সেইকাৰণে ইয়াতে থাকিম। इतना अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और यहाँ अगर आप 10-15 मिनट यहाँ खड़ा होकर अगर रुकेंगे तो आप पूरा भीड़ जाएंगे। तो अभी इसलिए मैं पास नहीं जाऊँगी, थोड़ी देर में जाऊँगी। बाइकर्स लोग वो लोग भीड़ गया ऑलरेडी। और यहाँ इतना सुंदर भी बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आकर। प्लीज़ आप लोग जब भी टावांग कोई आएंगे, कोई आ रहा है तो प्लीज़ जांग वाटरफॉल आइए ज़रूर। पानी आती है, पानी तूफान बहुत ভাল লাগিছে। মনটো মানে ফ্ৰেছ লাগি গৈছে। সঁচাকৈ প্ৰাকৃতিক মানে মনটো ইমান ভাল লাগিছে। বৰষুণ কলিতা পানী কলিতাবোৰ আহি আছে। সেই পানীটো এক গাড়ী কৰিছে আৰু ইমান ভাল লাগিছে। পানীৰ চাউণ্ডটো আৰু अभी हम लोगों ने ये देख लिया और अभी हम लोग जा रहे हैं यहाँ से। ओके बाय। তললৈ যাবলৈ যিমান ভাল লাগে, ওপৰলৈ আহোঁতে বহুত কষ্ট হয়। সোমাই গৈছোঁ।
नीचे जाने के लिए तो नीचे जा रहे होंगे तो अच्छा लगेगा, लेकिन व्यू देख के तब ऊपर आने पर पूरा हालत खराब हो जाता है। फिर हम लोग का हो गया, वहाँ भीग भी गया और पूरे सांसें फूल गए, तो अवस्था गया, अभी हालत खराब हो गया। तो बाय बाय फ्रॉम जांग वाटरफॉल। लेकिन आइए प्लीज़, थोड़ा तो तकलीफ होगा ही, लेकिन वही डर के आगे जैसे जीत होता है, वही कुछ कष्ट करने से खुशी भी मिलती है सबको। तो प्लीज़ बाय बाय, लव यू ऑल। खुशी पड़ी गई सर ইয়াক আহিছে দুটা, মোৰ ভয় লাগি গৈছে। এইফালে আহিছে দেখোন, আমি এতিয়া এই ভিউটো ভাল লাগিছে কাৰণে এইবোৰ অকণমান ৰখিছোঁ, আৰু ইয়াতে আমি ভাত খাবলৈ কাৰণে ভাতটো উলিয়াই লৈছোঁ, চিকেন আছিলে। গোন্ধ পাই ইয়াত কিবা মানে খেলি আহিছিলে প্ৰায়। আমি গাড়ীত সোমাই দিলোঁ, ইমান ধুনীয়া ভিউ এইফালে। আমি ইয়াতে নামি পেলাই ভাত খাম বুলি ভাবিছিলোঁ। अभी थोड़ी देर पहले जो याक अटैक करने आया था यहाँ हम लोगों को, लेकिन अभी खाना जो खाने का स्मेल है उसमें हम लोगों को मिल गया था, इसलिए वो लोग आ गए थे हम लोग को अटैक करने के लिए। लेकिन अभी वो चला गया, बहुत दूर चला गया है, तो अभी हम लोग यहाँ खाना खा लेंगे। जाके तो कुछ वैसे আমি এতিয়া আহি পেলাই पद्मा পাইছোঁহি। এইটো দিৰাঙলৈ আৰু 16 किलोमीटर আছে। अभी हम लोग ये पद्मा जो एक प्लेस है यहाँ पहुँच गए। मार्केट है यहाँ पे, बहुत सारा ये फ्रूट, कीवी, वालनट, मसाला जो भी वहाँ टांग में भी मिला था ये सब। और ये पार्सिमन है, जो अखमिया जो रामफल বুলি কয়, सो असमीज में रामफल बोलते हैं। और एप्पल से कीवी एंड ऑल। तो এতিয়া আমি ইয়াতে লাঞ্চ কৰিম, লাঞ্চ কৰি পেলাই আৰু অলপ খোৱা বস্তু। কিমান কেজি এইটো? অ'কে, আমি এতিয়া ইয়াত লাঞ্চ কৰিলোঁ। লাঞ্চ কৰি এতিয়া আমি যাম দিৰাং। দিৰাং পৰা ঘৰ যাম ভাবিছোঁ, কিন্তু যদি বেছি দেৰি হৈ যায় তেতিয়া আকৌ আজি আমি দিৰাঙত থাকি দিব লাগিব, কাৰণ এতিয়া ৰোড ব্লক হৈ আছিলে। এইটো কাৰণে গোটেই মানুহ ইয়াতো জাম হৈ গৈছে। 3 ঘণ্টা ৰোড ব্লক হোৱাৰ পিছত এতিয়া খুলিছে। আমি এতিয়া বমদিলা বাইপাছ পালোঁহি। ৰাস্তাটো খুব কুঁৱলী আছিলে, তথাপিও তেন্তে আহি পেলাই এতিয়া বমদিলা বাইপাছত ইয়াত নামিছোঁ। এতিয়া ইয়াতে আমি চাহ খাম। আমি একেবাৰে অসম আজি ঘৰ গুচি যাম বুলি ভাবিছোঁ, ক'তো নাথাকোঁ। কিন্তু আমি ঘৰ ইয়াৰলৈকে অহা 4 দিনমান হ'ল এতিয়ালৈকে, তো সেইটো কাৰণে अभी हम लोग यहाँ बमदिला बाईपास में हैं। और मतलब वहाँ बहुत फॉगी था पूरा रोड, लेकिन फिर भी जैसे भी करके आ गए हम लोग यहाँ पहुँचे। अभी थोड़ा ही टाइम बाकी है, ज़्यादा देर नहीं है, घर पहुँच जाएंगे। मतलब और 4-5 आवर्स ट्रेवल करना पड़ेगा, फिर हम लोग पहुँच जाएंगे अपना घर। तो वही है यहाँ मार्केट, আপোনালোকে মোৰ ভিডিঅ'বোৰ চাই থকাৰ বাবে সকলোকে অশেষ ধন্যবাদ। আৰু ভিডিঅ'টো যদি ভাল লাগিছে আপোনালোকে প্লিজ লাইক কৰিব, शेयर কৰিব एंड सब्सक्राइब কৰিব মোৰ सोनरिसा यूट्यूब चैनल टू। आज के लिए वीडियो इतना ही था। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।